नमस्कार माझं महाराष्ट्र लाईव्हच्या विशेष बातमीपत्रामध्ये आपलं स्वागत आहे प्रभाग क्रमांक एक भारतनगर मध्ये नगरसेवकांचे प्रभागाच्या समस्येवर दुर्लक्ष तर सुमय्या अली यांच्या प्रयासाला यश व त्यांचा जंगी सत्कार प्रभाग क्रमांक एक मधील भारतनगर येथील नागरिक गेल्या अनेक वर्षापासून रस्ते व नाल्यांच्या सुविधापासून वंचित होते यामुळे त्यांना खूप त्रास सहन करावा लागत होता या सगळ्या समस्याला घेऊन सुमय्या अली राष्ट्रीय अध्यक्ष नारी शक्ती सेवा फाउंडेशन यांनी अकोला मनपा प्रशासन जिल्हा अधिकारी तसेच विकास मंत्रालयापर्यंत पाठपुरावा करून रस्ते व नाल्यांचे काम करण्यास यश मिळवले आहे यामुळे प्रभाग क्रमांक एक मध्ये बरेचसे कॉन्क्रिटी रस्ते व नाल्यांचे काम पूर्ण झाल्यामुळे प्रभागातील नागरिकांनी समाधान व्यक्त करत मोठ्या प्रमाणात सुमय्या अली यांचा जंगी सत्कार केला या प्रभागामध्ये निवडून आलेल्या लोकांनी काहीच काम केले नव्हते म्हणून या भारतनगरची मोहल्ल्याचे नाव भारतनगर असल्यामुळे अली यांना वाईट वाटत होते की भारतनगर येथील नागरिकांना जीवन जगणे कठीण झाले होते गर्भवती महिलांपासून आजारी रुग्ण तसेच शाळकरी मुलांना खूप त्रास सहन करावा लागत होता या सगळ्या बाबी लक्षात घेऊन सुमय्या अली यांनी मनपा प्रशासन तसेच नगर विकास मंत्रालय गाठून धावपळ सुरू केले व मोठ्या प्रमाणावर या प्रभागात विकास घडून आणला व हे सिद्ध करून दाखवले की जर माणूस शिकला सवरलेला असेल त्याला कायद्याचं से भान असेल तर त्याला निवडणूक लढणे किंवा निवडून येणे महत्त्वाचे नाही तो समाजसेवेच्या दृष्टीने पण विकास करू शकतो सुमैया अली यांनी प्रभागात मोलाची कामगिरी बजावल्यामुळे प्रभागातील जनतेने त्यांचे जंगी स्वागत केले यावेळी प्रभागातील महिला व पुरुष आणि लहान मुले शेकडोंच्या संख्येने उपस्थित होते यामुळे सत्कार किया ने और यहाँ की महिलाओं ने ने और नागरिकों तो आपको कैसा महसूस हो रहा है और सत्कार किस बारे में किया है? मुझे बहुत ज्यादा खुशी हो रही है जनता का इतना सारा प्यार और सपोर्ट देखकर और ये बताते हुए भी बहुत ज्यादा खुशी हो रही है कि हमारा जो प्रभाकरमा कर्मा के भारत नगर का नाम रखा गया है ये हमारे महान देश भारत के ऊपर इसका नाम रखा गया है और इधर चार नगर सेवक होने के बाद इन लोगों ने इस भारत नगर की बहुत घटिया हालत कर दिए थे पूरी तरीके से सड़ा दिए थे और ये सब चीज़ों को देखते हुए हम लोगों ने शक्ति सेवा फाउंडेशन के माध्यम से नगर विकास मंत्रालय से करोड़ों रुपए के काम इस भारत नगर में लेकर आए और पूरा विकास कंप्लीट करवाया और इसी प्रकार से मैं नगर विकास मंत्रालय मनपा प्रशासन और हमारी पूरी जनता का बहुत-बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन लोगों ने हम लोगों को सपोर्ट किया और हमारे कामों को पूरी तरीके से अंजाम देने में हमारी सहायता की तो क्या कंप्लीट हो गए हैं काम के कुछ काम बाकी भी है यहाँ के अभी नहीं ऑलमोस्ट तो कंप्लीट हो ही चुका है लेकिन प्रभाव कर्मा के सिर्फ एक एरिया नहीं है बहुत सारे एरिया आते हैं और इन अल्लाह जो बचे हुए जैसे बीके नगर है लक्ष्मी कॉलोनी है और अदर जो एरियाज है उनके भी काम बहुत जल्दी पूरे कर दिए जाएंगे आपने बताया कि नगर सेवकों ने यहाँ पर कुछ नहीं किया जी। लेकिन कुछ नगर सेवक तो आमदार की टिकट मांग रहे हैं और वो आमदारी के सपने देख रहे हैं जिसके बारे में आपका क्या कहना है देखिए वो नगर सेवक जो आमदारी के टिकट मांग रहे हैं मैं उनके लिए इतना ही बोलना चाहूँगी और आपसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप एक बार प्रभा कर्मा के भारत नगर में आके विजिट करें और नगर सेवकों की पोजीशन देखें कि एरिया में उनकी पोजीशन क्या है कि अगर उनके नेताओं को ये सारी चीज़ें प्रभाग में उनकी पोजीशन पता चले तो उनके नेता लोग उनके साथ फ़ोटो निकालना भी पसंद ना करें मतलब इतनी बुरी हालत है उनकी वार्डों में बहुत बुरी पोजीशन है बहुत ज्यादा बुरी तो चलो आपको बहुत-बहुत बधाई बहुत हो आपका सरकार किया नागरिकों ने बहुत-बहुत शुक्रिया सर और एक चीज और बताना चाहूंगी मैं के आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं सभी लोगों को बोलना चाहूंगी कि एजुकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कलम की जो ताकत है कलम सबसे बड़ा हथियार है हमारी जिंदगी में तो मैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग भी एजुकेशन का नॉलेज ले कॉन्स्टिट्यूशन कायदे का नॉलेज रखे क्योंकि अगर आप लोग पढ़े लिखे आपके पास कायदे कानून की मालूम है तो आपको ना इलेक्शन लड़ने की जरूरत है ना चुनकर आने की जरूरत है आपको अगर कायदे का नॉलेज है तो आप आपकी कलम के बेस पर भी सारे कामों को अंजाम दे सकते हैं बिना इलेक्शन लड़े और बगैर चुन के आए भी, जी ये सारी चीजें कर सकते हैं जी माझ्या बातम्या पाहण्यासाठी माझा महाराष्ट्र लाईव्ह या आमच्या न्यूज चॅनलला सबस्क्राईब करा व्हिडिओ आवडल्यास व्हिडिओला लाईक आणि शेअरही करा